ये खुशखबरी उन लोगों के लिए जो अक्सर तत्काल में टिकट बुक करके कहीं जाते हैं। 1 जुलाई से गवर्नमेंट ने एक नया रूल पास किया है जिसके कारण आपको तत्काल टिकट 100% कंफर्म मिलेगा। इसे अगर आपके पास आधार है तो आपको तत्काल टिकट 100% कंफर्म मिलेगा, क्योंकि तत्काल टिकट बुक करने के लिए आपको आधार ऑथेंटिकेशन लगेगा, जिससे उस आधार नंबर पे एक OTP भी जाएगा, जिसके कारण आपको 100% तत्काल टिकट मिल जाएगा। और साथ ही साथ एजेंट के लिए वो पोर्टल 30 मिनट के बाद खुलेगा। तो अगर आप तत्काल में टिकट बुक करके कहीं जाना चाहते हैं तो 1 जुलाई से गवर्नमेंट के इस नए रूल से आप फायदा उठा सकते हैं। आप कहीं भी तत्काल टिकट बुक करके जा सकते हैं। ऐसे वीडियोस के लिए टेक को सब्सक्राइब करना। अगर आप नहीं जाते तो आप सिंपली अपने दोस्त को भेजिए जो चाहते हैं तत्काल टिकट बुक करके। धन्यवाद। वीडियो में